दोस्तों, अगर आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी है, क्योंकि इस मौसम में बहुत ही ज़्यादा खांसी बच्चों को हो रही है, तो ये है दोस्तों डाबर की हनी टस। इसको लेने से बच्चों को बहुत जल्दी आराम आता है। इसमें तुलसी, मुलेठी और वनपच्छा है। ये दवा हमें डाबर की तरफ से मिलती है। इसका प्राइस 125 रुपये है। आप देख सकते हो, इसमें उन्होंने हनी, तुलसी, मुलेठी, सुनट्ठी, वनपच्छा डाला हुआ है। और इसमें हमें एक 10 रुपये का मुफ्त एक हॉट सिप पैक मिलता है, जिसको आप पानी में घोलकर पी सकते हो। तो चलिए खोल कर दिखाता हूँ। कुछ ऐसी बोतल इसमें से निकलती है, आप अपने बच्चों को दे सकते हो। इसको आप पानी में घोलकर इसकी चाय बनाकर पी सकते हो। ये भी खांसी के लिए है। ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है।